वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो गाइस आज हम जा रहे हैं बरपटा क्योंकि हमारा सीपीयू नष्ट हो गया है। तो चलो हम लोग बरपटा जा रहे हैं। सो एंजॉय द वीडियो और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। जा रहे और कितना किलोमीटर जाना पड़ेगा, हर हमको जाना पड़ेगा और 10 किलोमीटर। सो देख सकते हैं हम पहुंच गए हिला से बेल्ला से कतकुशी से बरपटा डायरेक्ट वे टू बरपटा। पहुंच गए बेल्ला से वे टू कतकुशी। ब्लॉग बनाइছে নেকি? চাই চিতি বনাবি দে। जाते जाते आधा रास्ता कवर कर लिया हमने और थोड़ा 6 किलोमीटर अभी बाकी है। जो वीडियो एंजॉय करो और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करो। ये द फ्रूट चैनल लोग, और देख सकते हो कितना फास्ट कर दिया हमने। चलो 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 चलो। फाइनली दुकान पहुंच गया है आरजे इन्फोटेक। सो इसका अंदर जाके हमारा सीपीयू i-Core 7 का फैन लगाते हैं हमारे सीपीयू के अंदर। सो कैसा यहाँ से आप पीसी भी बिल्ड कर सकते हो। सो भाई खुल रहा है इसके अंदर i7 कोर आपका फैन डलेगा जिसका प्राइस है 400। ये वाला i5 कोर i5 सो इंटेल का है ये। जो इसका प्राइस 400 जो इसका अंदर लगेगा ये। पीसी का काम कंप्लीट हो गया है। आप पेट पूजा कर लेते, पेट के अंदर कुछ चीज़ खा लेता है और जैसा पीसी का अंदर खाना डाला हमारे पेट के अंदर खाना डल रहा है अभी। सो एक रेस्टोरेंट में आ गया है जो इसमें सब कुछ मिलेगा। सो हमने ऑर्डर किया है फ्राइड राइस। अच्छा लगा तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब तो ज़रूर करना। तो बाय, मिलते हैं दूसरे वीडियो पे।